नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता मौर्य और बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने YouTube चैनल पारंपरिक गीत में। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही प्यारा बहू का गीत लेकर आई हूं, जिसमें एक बहू अपने सास से क्या क्या बातें करती है। आइए सुनते हैं इस गीत के माध्यम से। सासू जी कृपा रखना, मैं बेटी पराई हूँ। सासू जी कृपा रखना, मैं बेटी पराई हूँ। मैं खाना बनाऊंगी, उसे प्रेम से खा लेना। मैं खाना बनाऊंगी, उसे प्रेम से खा लेना। उसमें जो गलती हो, उसको भी क्षमा करना। उसमें जो गलती हो, उसको भी क्षमा करना। सासू जी कृपा रखना, मैं बेटी पराई हूँ। सासू जी कृपा रखना, मैं बेटी पराई हूँ। मैं पैर दबाऊंगी, तुम चैन से सो जाना। मैं पैर दबाऊंगी, तुम चैन से सो जाना। उसमें जो गलती हो, उसको भी क्षमा करना। उसमें जो गलती हो, उसको भी क्षमा करना। सासू जी कृपा रखना, मैं बेटी पराई हूँ। सासू जी कृपा रखना, मैं बेटी पराई हूँ। मैं नहीं हूँ इस घर में, मैं नहीं हूँ इस घर में, मुझको अपना लेना। मैं नहीं हूँ इस घर में, मुझे अपना बना लेना। इस घर के नियम सारे मुझको समझा देना। इस घर के नियम सारे मुझको समझा देना। मैं छोड़ के घर अपना, मैं छोड़ के घर अपना, तेरे चरण में आई हूँ। मैं छोड़ के घर अपना, तेरी चरण में आई हूँ। सासू जी कृपा रखना, मैं बेटी पराई हूँ। सासू जी कृपा रखना, मैं बेटी पराई हूँ।